लोक भाषा लोक संस्कृति न सिर्फ हमन के अपन जड़ों पटी जोड़े राखच अपितु ज्ञानक क्वेल विधा में हमन के ज्यादा योग्य कुशल और निपुण बनोच। शोभायमान हिमालयक मुकुटमणियों सुसज्जित मुंशारी जहाँ आज ले लोक भाषा में रचित रामलीलाक अपन विशेष अभिनय शैली संगीत और रामलीला मंचनक संवाद वीक मधुर संगीत ध्वनियों सजी हुई गीत नाटिका प्रस्तुति के देखवे सुनवे अत्यंत भाव विभोर है जानी। मुंशारीक रामलीला प्रसंग जब ल ऊंच तो हमर ध्यान बरबस रामलीला कमेटी दरकोट ग्राम में रची बसी जांच। जरा आओ यो रामलीला गीत नाटिका में को लोगों अपन रचनात्मक संघर्ष वीक रचनात्मक उत्कर्ष और अपन अंतःकरण पर यो लोक धुनों के कसिक के संकलित करो कसिक यो लुप्त प्राय लोक धुनों के बचों में स्वर्गीय दुर्गा सिंह पांक्ति जनून के लोक दुर्गी दा नामल पुकारनी उसी देखी जाओ तो लोक मानस और वीक माटीक सुगंध बटी इन गीतों के लोक बटी कागज कागज बटी मंच तक और फिर मंच बटी अघिल सेल्यूलाइट तक ढूंढ में जो अनवरत सतत प्रयास होते रहें। उन्हन में सबन है पहली दुर्गा सिंह पांक्ति जी द्वारा संकलित करी गए फिर इन सभ्य लोक धुनों के प्रख्यात रंगकर्मी स्वर्गीय ब्रजेंद्र लाल शाह निर्देशन में यो कुमाऊनी रामलीला गीत नाटिका तैयार है। यूं तो जोहारक मिलम गाँव में रामलीला पैन पंचन सन 1954 में भव तत्पश्चात सन 1956 बटी ग्राम दरकोटक पास दलान गेलगाड़ा फिर दरकोट स्थित देवीधार मंदिरक नज़दीक रामलीला मंच में लगातार हुन लग रो। यो रामलीला गीत नाटिका के प्रकाशित करण में डॉक्टर शेर सिंह पंक्ति जूक निर्देशन में महत्वपूर्ण भूमिका रही छो। वे आर्थिक सहयोग स्वर्गीय दुर्गा सिंह पांक्ति आशा परिवारक तरफ बटी स्वर्गीय सत्यवान सिंह पांक्ति उनर नन भाई श्री दीवान सिंह पांक्ति दीवानदा उनर विशेष सहयोग रही छो। आज बटी लगभग 60 वर्ष पहली यो लोक धुनों स्वर लहरियों प्रतिध्वनिक गूंज सुनी गे हुनल शस्य श्यामल पंक्तियों सजी बांज बुराश पांगर देवदार पेड़ों हरियो भरियो ढलानों में बसी मुंशारीक नाना सेम गाँव में भूपाल सिंह पांगतिक आंगन बाखली में जो आज ले स्थानीय ग्रामवासियों एक नराई लगाते हुए याद करनी स्वर्गीय दुर्गा सिंह पांगती जुके स्वर्गीय ब्रजेंद्र लाल शाह जुके और रामलीला मंचनक तैयारी कराते हुए रंगकर्मी साहित्यकार शेर सिंह पांगती जुके कि कसिक उबखतक कलाकार गीतों का बोल कें उठोची और फिर सभे झणी गीतक बोल कें दोहराई करन छी। यो प्रकार कदुके जुनाली रातों में कभे भीना जयमल तो कभे माणी कंपासी गीत तो कभे छिनके पंक्ति तो कभे हिरुशालिक प्रणय गीत गाई जांची। यो गीत नाटिका उन तमाम कलाकारों के समर्पित छो। सचमुच अपन गाँव स्मृति अपन मन में संजोई राखण अपन गाँव संस्कृति के याद करण एक पूरी संस्कृति सभ्यता के जीवंत रखें। प्रवासी शौका तरफ बटी मुंशारी के याद करते हुए कही गो कि मैं यकीन भी हूँ मैं सपना भी हूँ मैं भविष्य भी हूँ वर्तमान भी हूँ मैं बस आपका अपने गांव में बसा जोहार मुंशार हूँ सारा संसार आधा मुंशार छिला दिगा यही क्रम में आज सुनोनो एक आखर मुंशारीक रामलीला प्रसंग प्रस्तुति छितकू हिमाल द्वारा प्रायोजित राम केवट संवाद।